दोस्तों आप सभी ने कैसा है। आज मेरे पास आया हुआ है अपाची 204V का इस मॉडल में एक समस्या हो रहा है। गाड़ी स्टार्ट देने के टाइम और ड्राइव करने के टाइम भी इसका साइलेंसर का अंदर ज़्यादा साउंड हो रहा है। इस साउंड को किस तरह से सॉल्व किया जाता है और सर्विस सेंटर जाने के बाद वो लोग बोलता है साइलेंसर को चेंज करना है, साइलेंसर को मत चेंज कीजिए और मैंने जिस तरह से कर रहा हूँ वो कीजिए, आपका काम सॉल्व होगा। देखिए इसका अंदर किस तरह से काट गया है। मैंने इसको एलपीजी ऑयलिंग के ज़रिए से रिपेयर करने वाला हूँ और इसका अंदर पूरा ही वो दोनों पाइप रहता है, बीचों में और एक पाइप मैंने दिखाई दे रहा है आपको, इसके बीचों में और एक पाइप है। देखिए एलपीजी ऑयलिंग इस तरह से पहले काट गया था, वो आप लोगों को दिखाया, उधर डाल रहा हूँ। उसके बाद और दो जगहों में वेल्डिंग करने वाला हूँ, एक एक करके दिखाना चाहता हूँ। पहले वाला इस तरह ही करना है, उसके बाद दूसरा साइड में करना है। ये होने ही वाला है अभी। ये जगह में एक होल की तरह करना है। होल्ड होगा तो उसके बाद वेल्डिंग करना है। होल्ड होने के बाद मैंने अभी इसको 2-4 हथौड़ी का ज़रिए से मारना चाहता हूँ। अभी इधर थोड़ा होल्ड करना है, उसके बाद डालना है। होल्ड हो गया, अभी इसको फिर से इस गैप को पूरा करना है। उसके बाद और एक जगह में करना है। अभी देखिए इधर हो गया, दूसरा साइड में डालो, हाँ इधर ही डालो। अभी इधर भी और एक होल्ड होना चाहिए। दोस्तों साइलेंसर में साउंड आएगा तो इसको मैंने जिस तरह कर रहा हूँ उस तरह कीजिए, इसको चेंज मत कीजिए। चेंज करने के लिए ज़्यादा पैसा का ज़रूरत पड़ता है। ये आपको देखिए और खोल के कीजिए। साइलेंसर बाइक में रहता है तो उधर प्लास्टिक वगैरह रहता है, उधर जलने का चांस रहता है, इसलिए इसको बाहर निकालिए। उसके बाद इस तरह से मैंने जिस तरह दिखा रहा हूँ उस तरह से कीजिए, एक एक करके दोस्तों। और ये जानकारी आप लोगों को पसंद आएगा तो ज़रूर मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। मैंने इस तरह वीडियो बनाते रहूँगा, आप लोगों को अच्छा लगे तो। मेरा दोनों साइड में वेल्डिंग हो गया, अभी फिट करने वाला हूँ इधर ले ओके। देखिए मेरा काम उधर से लेके आया हूँ। अभी इसको मोटर बाइक में फिट करना है और इसको दोस्तों मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करके बोल रहा हूँ, ये थोड़ा काम के लिए पूरा साइलेंसर को चेंज मत कीजिए। इस तरह से जुगाड़ से काम चलता है और अच्छा भी होता है। मेरा इधर का काम होने ही वाला है, अभी इसको फिट करना है। ज़्यादा गर्मी है इसलिए फिट नहीं कर रहा हूँ। अभी देखना है ठंड हुआ कि नहीं है, ठंड होने के बाद ही फिट कर रहा हूँ। अभी ठंड हो ही गया, अभी इसको फिट करना है और फिट करने के बाद इस आपको जो साउंड का समस्या हो रहा था वो बिल्कुल नहीं रहेगा, नया जैसा होगा। अभी फिट भी हो गया। दोस्तों ये काम आप लोग को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, लाइक कीजिए और मेरा नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए बेल बटन को ज़रूर दबाइए। दोस्तों आज इतना ही बस, ओके बाय दोस्तों।